सब लोग खैर खैरियत से होंगे दोस्तों। भाई सब लोग को हमारे बर्ड्स दिखाते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए ये हमारे बर्ड्स हैं, ये देखिए जी। मैं वर्ड को पकड़ के दिखाता हूँ आप सब लोग। दोस्तों मेल है या फिर फीमेल है, कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो इसका भी ज़रूर बताना फीमेल है या फिर नर है दोस्तों। ये देखिए जी, ये देखिए जी, ये नर है या फिर मादा है, कमेंट करके ज़रूर बताना। ये देखिए जी, तो सब लोगों ने ज़रूर बताना है कि इसमें से नर कौन सा है, मादी कौन से हैं। और अभी सब लोग का हमारा नेक्स्ट पेयर दिखाते हैं, उनके साथ बाजरा पानी है, इसके मैं अभी रख देता हूँ सब लोग के सामने। मेरा पेयर है, रंग ने अंडे दिए थे 4, एक अंडे भी है तो उसको भी तो सारे ख़राब है और पता नहीं होती कि इसके भी अंडे कल करते हैं। ये देखिए जी मेरा पेयर है। और सब लोग को रिंगनेक पैरेट है, अभी दिखाते हैं। सब लोग बातें भी करते हैं। मिठू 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 चिड़ो खरे, मिठू चिड़ो खाते हो मिठू मिठू मिठू। तो ये हैंड टेम है मेरा। मिठू मिठू चोरी खाते हो। तो आप लोग को ज़्यादा अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर कमेंट जरूर करना। बाय बाय।